यो हेलो दोस्तों, ये हमारा पहला वीडियो है। और गाइस इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हम लोग गाइस छत्तीसगढ़ में जितने भी टाइप के बर्ड्स हैं और जितने भी टाइप के गाइस पेट्स हैं उसकी डील करते हैं। तो गाइस इस वीडियो में आपको ये इन्फॉर्म करने वाला हूँ अबाउट बर्ड्स पेट्स। और अगर आपको छत्तीसगढ़ में कोई भी बर्ड्स या पेट्स चाहिए तो गाइस आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम छत्तीसगढ़ में होम डिलीवरी भी करते हैं। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते होंगे अपने पास यहाँ पे कुछ बर्ड्स हैं, कुछ पैरट्स हैं, ग्रीन पैरट्स अपने। और जैसे कि आप लोग देख ही सकते हो इनको, बहुत ही क्यूट हैं और बहुत ही प्यारे हैं ये। तो गाइस ये फिलहाल हमारे पालतू बर्ड्स हैं, ये सारे के सारे। ये लोग ये सेल के लिए बिल्कुल भी नहीं है। ऑलमोस्ट इन बर्ड्स को 8 ईयर्स हो गए होंगे हमारे घर में। और जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये दोनों बहुत ही यहाँ पे बैठे हैं, दोनों फीमेल हैं। और यहाँ पे बैठ के ये लोग चिल मार रहे हैं। तो गाइस अगर आपको कोई सा भी बर्ड चाहिए, कोई सा भी पेट चाहिए जो कि आप नॉर्मल यूजुअली घर में रख सकते होंगे, चाहे वो डॉग हो, रैबिट हो या फिर कुछ भी हो, तो गाइस आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी कांटेक्ट करने के लिए। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये कुछ बजरीस हैं हमारे पास। और ये भी गाइस पालतू है, सेल करने के लिए नहीं है। ये जो है हमारे पालतू पेट्स हैं जो कि हम लोग घर में रखे हैं और ये आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि यार घर के पेट्स घर वाले ही होते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो गाइस ये लोग बजरीज हैं, बहुत ही क्यूट क्यूट छोटे छोटे पेट्स होते हैं ये। और आप देख ही सकते हैं ये बहुत बड़ी जाली में हम लोगों ने इनको रखा है। और कहीं साथ में हमारे पास कुछ रैबिट्स हैं जो कि यहाँ पे हैं। और क्या कर रहे हैं ये लोग, गैस ये लोग यहाँ पे कोंटे में घुसे पड़े हैं। और गैस ये है हमारे पास कुछ रैबिट्स, तो जैसे कि आप लोग देख सकते होंगे 2 किड्स हैं और 2 अभी एडल्ट्स हैं। और 2 मेल हैं 2 फीमेल हैं ये लोग, ये उनके बच्चे हैं। तो गाइस अगर आपको कोई भी बर्ड्स चाहिए तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में आके हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो गाइस ये थी आज की वीडियो, आशा करता हूँ पसंद आया होगा। तो गाइस बाय बाय।